हेलो गाइस, वेलकम बैक इन माय न्यू व्लॉग। तो आज हम आए हैं पंचघाघ वाटरफॉल। बहुत दिनों के बाद आज व्लॉग आ रहा है, क्योंकि जब से घर आया हूँ तब से कुछ नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, बस घर में ही काम कर रहा हूँ। तो सोचा आज व्लॉग ही बना लेते हैं सबसे पहले। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं वाटरफॉल के पास को, और बीच में ये रास्ता देखिए आप, और इधर नीचे पानी। बहुत सारे लोग आए हुए यहाँ पे। कहाँ वो रहा, और वाटरफॉल पता नहीं किस साइड है, देखते हैं चल के। जी सोच गया इधर साइड में दुकान भी है कुरकुरे चिप्स की, पर हमने पहले ही सारा सामान ले लिया है। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं नीचे, फॉल तक जाने का मार्ग इधर बताया हुआ है। चलिए चलिए, कहाँ है वाटरफॉल? मेरे को लग रहा है मेरे साथ स्कैम हो चुका है गाइस। वाटरफॉल में पानी ही नहीं है शायद से। यहाँ पे लोग अपना ही मजे कर रहे हैं, घर से ही सारा सामान लेके आए और इधर ही खाना बना रहे हैं। ओ भाई साहब, तो गाइस हम पहुँच चुके हैं वाटरफॉल के पास। ये रहा, ये वाटरफॉल नहीं लग रहा है मेरे को, मेरे साथ धोखा हुआ है। ये रहा वाटरफॉल, कहाँ है पानी इसमें? गाइस धोखा हुआ है वाटरफॉल के नाम पे। गाइस थोड़ा तो भयंकर गया था भी नीचे को ही गाइस। गाइस ये रहा वाटरफॉल जिसे देखने के लिए हम घर से आए हैं। मिट्टी है, मैं जा रहा इधर से, पीछे से ही चलते हैं। मेरी देख के फट गई, उधर फिसल रहे हैं बहुत गंदा। ऊपर से इधर से नहीं है रास्ता, चल कहाँ ऊपर से? ऊपर से। तो गाइस पूरा व्लॉग बना दूंगा आज मैं। ये रहा वाटरफॉल जिसे देखने के लिए मैं अपने घर से आया हूँ यहाँ 1 घंटे दूर। हमारे जैसे और लोगों के साथ भी स्कैम हुआ है शायद से। कहाँ है रास्ता? अच्छा इधर से है। मेरे साथ एक हीरो भी आया है जो मुझे यहाँ तक लेके आया। पता नहीं शॉर्टकट से, अगर लॉन्ग कट से आते तो हमें एक्स्ट्रा 200-300 का पेट्रोल डलाना पड़ता, इसलिए हम। ये रहा वो हीरो जो मेरे साथ आया है, और हमारे साथ असला बारूद भी है साथ में, जो खाने के लिए लाए हैं। तो गाइस इधर से जाते हैं। किधर से? इधर से। यार कपड़ों में आता ना दूसरे, इधर नहा भी लेता थोड़ा सा। उधर तैरने लायक तो है जगह, मस्त एकदम। सॉन्ग का कॉपीराइट आ सकता है गाइस, और तो कुछ भी नहीं है। गाइस इधर स्कूल से भी बच्चे आए हैं, बहुत सारे स्कूल में वाले लेके आते हैं। क्या बोल रहा हूँ मैं, दिमाग खराब हो रहा है गाइस। इधर लोग देख रहे इसलिए बोला ही नहीं जा रहा कुछ नहीं। इधर स्कूल से आए हुए स्कूल वाले ऐसी जगह लेके आते हैं यहाँ पे, और इससे भी और बहुत बढ़िया जगह है, सारी जगह ले जाते हैं यहाँ पे स्कूल वाले। गाइस तो हमने वाटरफॉल देख लिया है, वापस चल रहे हैं। वापस जा तो नहीं रही है, पर और जगह है इधर शायद से, उसे देखने जा रहे हैं। मैं पहली बार इधर आया था, ये लेके आया है मुझे यहाँ, तो देख ही लेते हैं अब जब आए ही गए हैं। तो गाइस
गाइस हमने वाटरफॉल तो देख लिया है, और नहा दिया, फिर गिर गया था अभी। तो हमने वाटरफॉल तो देख लिया है जो बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। इसके सामने आप तैर भी सकते हैं, जैसे वहाँ पे लड़कियाँ नहा रही थी। मैं भी जाता अगर दूसरे कपड़े लेके आता, मैं कुछ लेके नहीं आया था साथ में। अब हम जा रहे हैं पता नहीं कहाँ, शायद से यहाँ पे हमें कुछ नहीं दिखने वाला है, जंगल ही है इस साइड बस, व्यू के नाम पे। और इधर कचरा ही कचरा फेंका हुआ लोगों ने। कहाँ जाएंगे, इधर ही बैठते हैं। उधर जा नहीं सकेगा ना ना, सही। ये रहा पंचघाघ। कहाँ है, एक सेकंड, ये रही वो पर्ची जिसके पर्ची रही, हमारी पर्ची कटी है गाइस इधर आने के लिए। 20 रुपए की पर्ची है ये, 35 रुपए मांग रहा था और इसमें 15 रुपए लिखे हैं। पैदल चल के आते तो हमें 1 रुपए भी नहीं देने पड़ते, पर कोई बात नहीं, पैसे मैंने नहीं इसने दिए हैं, इसलिए बाइक में ही आएंगे बैठ के। अरे इधर ही बैठते, आगे क्या जाएंगे, है नदी आगे, कुछ है आगे, ये तो चल नहीं सकेगा। चलता हूँ। तो गाइस चलते हैं आगे, देख के ही आ जाते हैं। अब जब आ ही गए यहाँ पे, रास्ता तो बढ़िया है, मेरे चले मिल जाएगा यहाँ से। पहाड़ों को छोड़कर फिर पहाड़ों में चढ़ो। चढ़ जा, आराम से गिर जाएगा फिसल। चल तो, गिरा तो ठीक है, एक्स्ट्रा छुट्टी बढ़ जाएगी मेरी। गाइस हमारे पीछे एक कपल बैठा हुआ, हमारे कोई देख रहा है, क्या कर रहा है, क्या कर रहा है। अब इनकी वीडियो बनाऊं क्या, वायरल हो जाएंगे। कहाँ ले जा रहा है इधर जंगलों में। ये रहा वो कपल जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। शायद कल मुझे यूट्यूब पे सर्च करेंगे, जिस हिसाब से देख रहे थे। कहाँ से आ गया इतना बड़ा व्लॉगर, कहाँ चलना तू अपना। अरे पीछे चल, मैं कहाँ जाऊँगा इधर से ऐसे ऊपर चढ़ते हैं। चल, ऑफ रोडिंग हो रही, पूरी ट्रैकिंग हो रही है, ट्रैकिंग गाइस। वाटरफॉल तो उधर है, हम इधर पता नहीं क्या लेने आए हैं। मेरा फ़ोन गिर गया ना, इसमें मिलेगा भी नहीं फिर। व्लॉग जरूरी है बाबू। कहाँ से, इधर से क्या है? हाँ तो इधर वापस कहाँ से जाएंगे? वाटरफॉल उस साइड और हम यहाँ ट्रैकिंग करते आ रहे हैं। ये रहा बीच में खड्डा, पत्थर ही पत्थर इधर बहुत। और मेरे लेफ्ट में नहीं, राइट में भी लड़कियां ही हैं। मैं कैमरा नहीं घुमाऊंगा, उनको लगेगा मेरी वीडियो बना रहे हैं। कहाँ? इधर बैठते सामने। व्यू चेक करो गाइस, कुछ नहीं है, व्यू के नाम पे पत्थर ही पत्थर है। उस साइड मार्केट जैसी बनी हुई थोड़ी। आहो चल टेक, तू कूद ना पहले। ये बॉय, अब अपन की बारी। जीन्स पहन के आया, कूदा जाएगा। इसकी माँ का, बहन का, सबका जय। मैं तो कूदूंगा नहीं, यहाँ से आराम से उतरूंगा।
ऑफ रोडिंग हो रही है गाइस, घूमने के नाम पे ट्रैकिंग हो रही है। नहीं यहीं बैठते हैं गाइस, पूरे पहाड़ ये पत्थर कूद कूद के हम इधर ही आए मुंह के सामने, कोई नहीं है यहाँ पे। लाए है चाउमीन, जूस नहीं लिया, जूस तो बोला नहीं। यूट्यूब में देखियो अब कल व्लॉग। 5 बजे तक आप सभी अपने अपने घर की ओर प्रस्थान करने की कोशिश करें। तो गाइस अब हम चल रहे हैं वापस, इधर अनाउंसमेंट भी हो गई है। अब कल आना, आज के लिए इतना ही बोलो। कल आना अब सुबह 8 बजे से 4 बजे तक, आपका आज का टाइम पूरा हो गया। इतना खास तो है नहीं यहाँ पे, दूसरा के पास चले जाएंगे, है दूसरा जगह चले जाएंगे। हाँ। किस बात का 35 रुपए ले रहे हैं ये लोग उधर झूला लगाने का बच्चों के लिए, और हमारे लिए क्या है यहाँ पे? नहाने के लिए तो था, पर क्या करें अब, चलते हैं वापिस। इधर आने का रास्ता तो बढ़िया है, ऐसे ऐसे 2 पुल आते बीच में, फिर होके जाओ फॉल के पास, और फिर देखो पत्थर बड़े बड़े, पानी भी साथ में, नहाने का मन करे तो कूद भी जाना उधर। आ सकते हैं, संपर्क ले सकते हैं। आंटी अब जा रही है उधर, अभी नहीं कैसे पता, उधर बंद हो गया है, पर क्या पता जा देगा कि नहीं। चलते हैं इधर। इधर जाते हैं क्या? कहाँ इधर? अरे पैसे ले जाए शायद से। नहीं उधर। कहाँ? ना ना वापस चल। व्लॉग बन रहा है गाइस, ये रही दुकानें यहाँ पे। ये रहा पंचघाघ वाटरफॉल का रास्ता, बहुत सारी दुकानें इधर लगी हुई। फिलहाल निकलते हैं अब घर की ओर। क्या देख रहा है गाइस, बंदा देख रहा है, कहाँ का महान ब्लॉगर आया है आज, वही देख रहा है शायद से। बट कुछ नहीं। तो गाइस अब हम वापस निकल रहे हैं घर की ओर। आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।